इस वाले छोटे स्पीकर के साइड का सारा रबर सड़ के गल चुका है और यहाँ पर मैं इसको देसी तरीके से रिपेयर करने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में। तो ये न्यूडिमी मैग्नेट वाले स्पीकर, इसका क्वालिटी सुन लीजिए। तो इसके अंदर काफी सारा क्रैकलिंग साउंड आ रहा था जो कि आराम से सुना जा सकता था, इसीलिए मैंने यहाँ पे ले लिया ट्यूब, जो कि साइकिल की दुकान से मैंने पंचर वाली दुकान से फ्री में लेकर आया है। और यहाँ पर वो भैया ने आराम से दे दिया था फ्री में। और ये देखिए मैंने कटिंग कर लिया है जो कि प्रॉपर स्पीकर में फिट हो रहा है। अंदर के साइड का मैं सर्कल बना लेता हूँ क्योंकि अंदर के साइड का एरिया में काट के निकालना पड़ेगा। तो इस वीडियो में शॉर्ट आउट जाता है नमन भाई को। थैंक यू सो मच भाई सपोर्ट करने के लिए। और देखिए इस तरीके से मैं चिपका देता हूँ कुछ इस तरीके से। जब तक ये चिपकता है तब तक आप इंस्टा से देख रहे हो तो फॉलो कर दो और यूट्यूब से देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर दो। मजा आया।